मूवमेंट केयर है इंदौर का वन ऑफ द बेस्ट फिजियोथेरेपी और कायरोप्रैक्टिक क्लिनिक। यहाँ आपको मिलेंगे डॉक्टर मनोज, जो है प्रोफेशनल कायरोप्रैक्टर और एक्सपर्ट ड्राई नीडलर, जो देंगे गंभीर से गंभीर समस्याओं का इलाज एडवांस मशीन और एक्सपर्ट टेक्निक के द्वारा। यदि आप भी अपने किसी भी प्रकार के दर्द से छुटकारा पाना चाहते हैं तो देर किस बात की, आज ही विजिट करें मूवमेंट केयर फिजियोथेरेपी क्लिनिक 291 सेक्टर ए ग्रेटर ब्रजेश्वरी स्कीम नंबर 140 बिहाइंड JMB स्वीट्स इंदौर। मूवमेंट केयर, फील द रिलीफ।